सिर्फ एक बार में ही खांसी को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं आप। आपको लेनी है थोड़ी सी लौंग और काली मिर्च। आपको 4 काली मिर्च और 2 लौंग को तवे पर डालकर अच्छे से भून लेना है। छोटा सा अदरक का टुकड़ा लेना है, इसके छोटे छोटे 3-4 पीस आपको अदरक के भून लेने हैं। जब ये अच्छे से भून जाए तो आप किसी मामजस्ते में डाल करके इसे बिल्कुल बारीक कर लीजिएगा, और बिल्कुल बारीक करने के बाद आपको एक कटोरी में इसे निकाल लेना है। थोड़ा सा इसमें शहद मिला लेना है, और इसे आपको शाम के वक्त इसको लीजिएगा और देखिएगा एक ही बार में आपकी खांसी बिल्कुल दूर हो जाएगी।